कमज़ोर नहीं हो, तुम तूफ़ान हो। वो कहते हैं ना, औरत सिर्फ़ घर सँभालती है, लेकिन वो नहीं जानते घर चलाना, जज़्बात छुपाना, खुशी बाँटना, सबका हौसला बन जाना, ये कमज़ोर लोग नहीं करते। तुम कमज़ोर नहीं हो, तुम एक तूफ़ान हो। तुम गिरती हो, सँभलती हो, लेकिन कभी रुख बदलती हो, कभी खुद को बदलती हो। तुम्हारा आज मुश्किल है, पर तुम्हारा कल रोशन होगा, क्योंकि तुमने मेहनत नहीं छोड़ी।